بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dear students. I hope you will be fine. My name is Amanullah, your social studies teacher. I am going to start my fifth lecture on chapter number 7, which is main crops. I hope you have seen crops in villages or at any farms around your area where you live. Today we are going to talk about them in detail, like how they are produced and harvested. We will talk about the main crops which are mostly grown in Pakistan. Before I would proceed this chapter, let's talk about previous lecture, which we have finished last week. We have discussed in previous lecture about temperatures, what is it, and how Pakistan is divided into different temperature zones. We have discussed it in detail with the help of map and graphs. Today we are going to start our lecture on 7th chapter of grade 6, which is main crops. Let's discuss the content of this chapter, which are as following. We are going to discuss what are crops, why they are essential parts of our body, in Pakistan, which land is appropriate to grow crops. We will discuss about the heartland of Pakistan and which river provides water to the land. Where we grow different crops. We will discuss about agriculture systems in Pakistan and which machines are used to harvest them. We will discuss about main crops of Pakistan. Wheat is only crop which all of you are going to learn in this lecture. Let's talk about objective of fifth lecture. In this lecture, all of you are going to learn about crops where they are grown, how they are harvested, which season and temperature is suitable to grow them, which area or land is appropriate to grow, and which river supports agriculture land in Pakistan. We will discuss about main crops in Pakistan and biggest ground crops of Pakistan will be discussed in this lecture. Now let's learn what are crops? A crop is a large amount of a kind of fruit or vegetable that's grown on a farm. इसका मतलब ये है कि crops फसल को कहा जाता है या ऐसी चीज जो हम अपनी daily routine में खाते हैं. कोई भी fruit या सब्जी जब किसी बड़े इलाके में उगाई जाती हैं तो इसको क्रॉप कहते हैं. आप ये तस्वीर देख सकते हैं. फिगर नंबर 1 में आप क्रॉप देख सकते हैं. फिगर नंबर 2 में इसी क्रॉप्स की कटाई के बाद कुछ दालें भी आप देख सकते हैं. नाउ लेट्स डिस्कस एग्रीकल्चर लैंड विच इज यूज्ड इन पाकिस्तान. In this map, you can see different colors. The green
and brown areas are used for crops. In this map of Pakistan, wheat, जिसे हम गंदम कहते हैं, is grown mostly in Punjab and some areas of Sindh. This old area is located in Punjab. That brown color shows wheat. You can see the brown color mostly in this map, which shows wheat is mostly grown in Pakistan. The alphabet C in this map presents cotton, जिसको कपास कहते हैं. ये भी पाकिस्तान में बहुत ज्यादा तादाद में उगाई जाती है. और ग्रीन कलर जहां जहां आपको नजर आ रहा है, ये यहां यानी चावल उगाए जाते हैं. लेट्स कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. द हार्टलैंड ऑफ पाकिस्तान फॉर एग्रीकल्चर, मतलब ये है कि पाकिस्तान के किन इलाकों में ज्यादा फसलें उगाई जाती हैं. पंजाब वो इलाका है जहां सबसे ज्यादा फसलें उगाई जाती हैं. तो हम कह सकते हैं पंजाब इज द एग्रीकल्चर हार्टलैंड ऑफ पाकिस्तान. देयर आर टू मेन फैक्टर विच मेक पंजाब अ एग्रीकल्चर हार्टलैंड ऑफ पाकिस्तान. फर्स्ट इज फर्टाइल सोयल यानी जरहेज मिट्टी. सेकेंड इज द सीजन आर टेम्परेचर विच इज सूटेबल टू ग्रो क्रॉप्स. ऑन स्क्रीन यू कैन सी द लैंड्स ऑफ पंजाब. Another factor which also plays main role in agricultural system in Punjab, that is river. The rivers which passes through Punjab and provides water to grow crops. The main rivers are as following. Number one, Indus River. Number two, Jhelum. Number three, Chenab. Number four, Ravi. Number five, Sutlej. Next topic, which is main crops in Pakistan. Agriculture is considered as the backbone of Pakistan economy. The natural resources which make agriculture a backbone of economy is large land and water. The most agriculture province is Punjab, which is also known as heartland of Pakistan. Wheat and cotton, मतलब ये कि कपास और गंदम, are mostly grown in Pakistan. Mangoes are mostly found in Sindh and Punjab, provinces which makes Pakistan the world's fourth largest producer of mangoes. Let's discuss the main crops which you are going to learn in this chapter. वो है वीट यानी गंदम, जिससे आटा बनता है. नंबर टू है काटन, जिसे कपास कहते हैं. नंबर थ्री राइस यानी इट मींस चावल. नंबर फोर ग्रेम्स, पल्सिस, बीन्स, पीस और ग्रैम, जिनको चना कहते हैं, जो आपके घर में अक्सर बनते होंगे, बहुत से बच्चों को पसंद भी होंगे. और
पल्सेस जैसे मुख्तलिफ दालें हैं, बीन्स जैसे लोबिया की दाल वगैरह और पीस जैसे मटर वगैरह। फिफ्थ इज शुगर कैन, मतलब गन्ना, जिसका आप गन्ने का रस भी पीते होंगे और गंडेरी वगैरह भी खाते होंगे। नंबर सिक्स इज मेज, मतलब छली वगैरह। और नंबर सेवन्थ है बाजरा और ज्वार। नंबर आठ फ्रूट। नंबर नाइन ऑयल सीड, यानी तेल का, जो आप उन बीज से तेल हासिल करते हैं और अपने खानों वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। नाउ लेट्स डिस्कस फर्स्ट टॉपिक ऑफ चैप्टर विच इज वीट। You can see in figures the lands of wheat. Wheat सबसे ज्यादा उन एरियाज पर काश्त की जाती है जहां हमारी गजा का बहुत अहम जुज है। इसका मतलब ये है कि खाने की, यानी वीट से खाने की मुख्तलिफ अशिया बनती हैं, मुख्तलिफ चीजें बनती हैं, जैसे ब्रेड है, मफिन्स, नूडल्स, पास्ता, केक, बिस्किट, सीरियल्स, सॉसेस एटसेट्रा। गंदम जो है ये पाकिस्तान में सबसे ज्यादा रकबे पर काश्त की जाती है। गंदम हमारी गजा का अहम जूस है, यानी गंदम हम वीट को कह रहे हैं। इससे खाने की मुख्तलिफ अशिया बनती हैं, जैसे आपने देख ली। हर साल 20 मिलियन एकड़ से जायद रकबे पर इस्तेमाल होती है। फी एकड़ औसत पैदावार 25 मन के करीब है और इसमें मजीद अजाफे की भी गुंजाइश है। मुख्तलिफ इलाकों में, जैसे बारानी इलाके हैं और ऐसे वसी इलाकों पर ये काश्त होती है। बारानी इलाकों में गहरा हल चलाने के लिए जड़ी बूटियों से इसकी हिफाजत की जाती है और जड़ी बूटियों को खत्म करने के लिए वक्फे वक्फे से हल चलाए जाते हैं। इसमें जदीद मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है और जब ये जदीद मशीनें इस्तेमाल करेंगे तो जाहिर है इसकी पैदावार में भी इजाफा होगा और गंदम जो है ये, इसका जो भूसा है वो जानवरों के लिए इस्तेमाल किया जाता है और सालाना फी एकड़ 19 मेट्रिक टन गंदम जो है वो तैयार की जाती है और इसका कुछ हिस्सा जो जानवरों की खुराक के लिए इस्तेमाल किया जाता है और कुछ हिस्सा जैसे हार्ड बोर्ड वगैरह बनाए जाते हैं, पेपर बनाए जाते हैं, रफ पेपर बनाए जाते हैं इससे, और पाकिस्तान में 72% गंदम जो है वो खाने के लिए इस्तेमाल की जाती है और 18% जानवरों के लिए और 10% इसका जो बीज है, यानी दोबारा काश्त करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। पाकिस्तान में गंदम मुख्तलिफ फसलों के बाद तैयार की जाती है, यानी उन अपनी जमीनों में, हम कुछ ऐसी जमीन है जिसमें पहले हम गन्ना काश्त करते हैं, कपास काश्त करते हैं या और कोई फसलें हम
मौका और मुनासिबत के लिहाज से वहां इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद फिर हम गंदम गाश करते हैं। और जदीद तरीकों से गंदम में 80 मन फी एकड़ भी पैदा की जाती जा सकती है। गंदम की अच्छी पैदावार के लिए हुकूमते पाकिस्तान ने माहिरीन से, यानी माहिरीन भी उसने अपॉइंटेड किए हुए हैं जो वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ तजावीज़ भी देते रहते हैं और किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा गंदम काश्त करने, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की तरीक़ाकार भी उनको बताते रहते हैं। ताहम गंदम की काश्त के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले इसमें अपने किसानों को वो टाइम फ्रेम बताया जाए कि कब गंदम को काश्त करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, और पंजाब में इसकी जो उनको टाइम फ्रेम बताया जाता है वो मुख्तलिफ है, सिंध में मुख्तलिफ है। ये सारा टम्परेचर की वजह से होता है कि कब हम गंदम काश करें, कब ज़्यादा फ़ायदा होगा। और इसको जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, माहिरीन हैं, वो हमारे किसानों को ये बताते रहते हैं कि गंदम काश करने के लिए ज़मीन को अच्छी तरह पहले तैयार किया जाता है और उसके बीज को, जो जानदार बीज हैं, जो अच्छे बीज हैं, उसको वो मुख्तलिफ प्रोसेस से गुजार कर, यानी बीज को साफ किया जाता है कि ताकि उसमें कोई ऐसे बीज ना हो जिससे पौधे अच्छे ना हो सकें, उनको धोकर साफ करके जानदार बीज को जमीन के अंदर डाला जाता है। और इसकी जो प्राइमरी रूट्स हैं, जब जमीन अच्छी तरह तैयार की जाएगी, उसमें हल दिए जाएंगे, उसमें ट्रैक्टर के साथ अच्छी तरह उसको तैयार किया जाएगा, तो जो प्राइमरी उसकी रूट्स हैं वो उसके तने को खुराक पहुंचाती हैं, उसकी जो सेकेंडरी रूट्स हैं वो उसके सिटे को खुराक मुहैया करते हैं। गंदम की पैदावार बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी ज़मीन को अच्छे तरीके से तैयार करना, उसके अच्छे बीज उस ज़मीन के अंदर डालना, उसको वाटर यानी पानी वगैरह प्रोवाइड करना, और उसके अंदर जो जड़ी बूटियां हैं उसका, उसको वहां से हटाना, उनको तलफ करना, ये सारी चीज़ें बेहतर से बेहतर नतायज हासिल करने के लिए ये टेक्निक्स माहिरीन की ज़ेरे निगरानी इस्तेमाल की जाती है। अच्छा, उसके बाद बेटा, हैव यू टेकन ब्रेकफास्ट इन द मॉर्निंग? अब आप देखें, आप जो अपने नाश्ते के अंदर पराठा खाते हैं, ब्रेड खाते हैं, या बिस्किट या जो भी चीज़ें आप गंदम से बनती हैं, आप गंदम का, ज़ाहिर है वीट का आटा बनाया जाता है और उससे ये चीज़ें बनती हैं। और पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जिसमें सबसे ज़्यादा गंदम खाई जाती है, और गंदम के लिए, यानी ये हम इसको कह सकते हैं कि पाकिस्तान की ये आम तरीन फसल है, और पाकिस्तान गंदम तैयार करने वाले जो 10 ममालिक हैं उनके सफ में ये खड़ा है, और दूसरे कई ममालिक हैं जो ब्रेड और बिस्किट इससे बनाते हैं, वो ज़्यादा गंदम नहीं इस्तेमाल करते, लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ ज़्यादा गंदम खाई जाती है, और इसके इसमें भी अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत ज़्यादा ताकत रखी है। और दूसरे कई ममालिक की नस्बत पाकिस्तान के लोग ज़्यादा सेहतमंद और ताकतवर हैं, ये गंदम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसी ताकत रखी है
और ये पाकिस्तान के अंदर ज्यादा खाई जाती है। यानी हम कह सकते हैं कि हम गंदम की रोटी खाने वाली कौम हैं, और पाकिस्तान के अंदर हमारे एक्सपर्ट्स और माहरीन इसकी इसकी सलाहियत को बढ़ाने के लिए, इसकी काश्त को बढ़ाने के लिए, ज्यादा गंदम पैदा करने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, और वो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसके बेहतर बीज के इस्तेमाल के लिए इसके मुख्तलिफ खादें जैसे फास्फोरस और नाइट्रोजन का किस तनासब से इस्तेमाल करने चाहिए ये भी किसानों को गाइडलाइन देते रहते हैं, और जदीद मशीनरी का इस्तेमाल, जड़ी बूटियों को खत्म करने के मुख्तलिफ तरीके, मुख्तलिफ तजावीज, मुख्तलिफ फार्मूले वक्तन फवक्तन अपनी कौम को, अपने किसानों को बताते रहते हैं। और जब किसान बेहतर तौर पर एजुकेट हो जाते हैं तो वो अपनी जमीनों से ज्यादा फवायद हासिल करते हैं। Here are some questions for you. What are main crops which grown in Pakistan? Dear students, you have to pay your attention towards the teacher. अब ये सवाल आपके लिए मुश्किल नहीं आना चाहिए जी, हम इसका क्या करें, कैसे लिखना है। वो मेन क्रॉप्स के बारे में पूछ रहा है, एंड यू हैव लिसन्ड इन योर लेक्चर, आपने जाहिर है इसके वीट के बारे में सुना, काटन के बारे में सुना, राइस के बारे में सुना, ग्रेम के बारे में सुना, पल्सिस, बीन्स, पीस, शुगर कैन, मेस, बाजरा, जवार, फ्रूट, ऑयल सीड्स, ये आपने सुना और यही आपने लिखना होता है। इसमें कोई ऐसी मुश्किल चीज नहीं है जो आप कहें जी कि हम नहीं लिख सकते, हमें पता नहीं चला। अब मेन क्रॉप्स है कौन सी है बेटा? वीट, काटन, राइस, ग्रेन, पल्सिस, बीन्स, पीस, शुगर कैन, मेज, बाजरा एंड जवार, फ्रूट और ऑयल सीड, ये आपने इसका आंसर देना होता है और आपके लिए मुश्किल नहीं आना चाहिए। सेकंड है, विच प्रोविंस इज मोस्टली यूज टू ग्रो क्रॉप्स? आप सिंपल सा जवाब है कि पंजाब और सिंध, यानी पंजाब जो सूबा है आपका, प्रोविंस है, इसमें ज्यादा फसलें उगाई जाती हैं, ज्यादा मेन सोर्सेज वाटर के वहीं पे हैं, दरिया हैं, रिवर्स जिसको आप कहते हैं, नहरें हैं जिससे इन जमीनों को पानी दिया जाता है, और सिंध के एरिए से, और कुछ ऐसी थोड़ी थोड़ी सी जगह हैं जो वो भी इधर पंजाब और दूसरे इलाकों में हैं, जो बारानी यानी बारिशों का जो पानी होता है उससे वो फसलें वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी भली हो जाती हैं। तो आपके लिए दो सूबे मोस्टली वो कह रहा है लफ्ज इस्तेमाल के ज्यादातर, तो आप इसको पंजाब और सिंध लिख सकते हो, ये भी आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है। You can give the answer yourself. और बड़ी आसानी से आप इसका देख सकते हैं, अगर आप गौर से सुने ही ना और उस लेक्चर को अटेंड ना करें, तवज्जो ना दें, then nobody can give the answer. अच्छा, उसके बाद तीसरा है, which river provides water to grow crops in Pakistan? विच रिवर्स की बात हो रही है, कौन विच मीन्स कौन से रिवर्स, दरिया। तो ये बेटा आपने पंजाब में जो पांच दरिया बहती हैं उनके नाम आपने सुने होंगे, रिवर्स विच आर विच प्रोवाइड्स वाटर टू ग्रो, विच प्रोवाइड वाटर टू ग्रो क्रॉप्स इन पाकिस्तान, कौन कौन से हैं? वो दरियाए जेलम है, चनाब है, रावी, सुतलज और इंडस रिवर। I think these three questions are very easy to write, and I hope you can do this very easily. तो थोड़ी सी हिम्मत करनी है। As you know, hard work is key to success. जो मेहनत करेंगे, स्ट्रगल करेंगे, उसमें अल्लाह तबारक व ताला की मदद भी शामिल हाल हो जाती है, और बगैर किसी की हेल्प के आप ये कर सकते हो और आप करेंगे इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।